हाय फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त ये सुनील आप सबके सामने आ गया हूं अपने इस नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आज ना मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं एक बहुत ही सिंपल सा बात। क्या आप बच्चों ने अपने पास या अपनी लाइफ में कभी टाइपराइटर देखा है और उस पर कभी काम करा है? अगर आपने कभी टाइपराइटर देखा और उस पर कभी काम करा हो या जिन बच्चों ने कभी टाइपिंग सीखी होगी, तो बेटा मैं आपको कुछ याद दिलाना चाहता हूँ उस टाइपराइटर की छोटी छोटी प्यारी प्यारी बातें। अगर आपको याद हो तो टाइपराइटर पे जब हम टाइपिंग करना सीखते हैं तो सबसे पहले तो हमारे हाथों में बहुत कई बार ना इशू आता है, स्ट्रेंथ होती है जो उसके लिए चाहिए। आजकल तो कीबोर्ड पे सब टाइपिंग करते हैं, मोबाइल पे तो टक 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 ऐसे ही करते रहते हैं, वैसे ही कुछ पता नहीं चलता। बट टाइपराइटर पर अगर आपको अपनी टाइपिंग स्पीड बनानी है तो उसके लिए मेहनत लगती थी। दूसरी बात, टाइपराइटर में एक प्रॉब्लम होती थी। प्रॉब्लम ये होती थी कि वहां पर जैसे हमारे लैपटॉप के कीबोर्ड या कंप्यूटर के कीबोर्ड में हमारे पास एक बैक स्पेस का बटन होता है, बैक स्पेस पर डिलीट, बट वहां पर ऐसा ऑप्शन ही नहीं होता। अगर आपको पता हो, अगर आपने डिलीट करना है तो वहां पर पूरा सिस्टम बदलना पड़ता था, पूरा चेंज करना पड़ता था, दूसरी रिबन एंड ऑल काफी सारा तामझाम होता था। तब जाकर आप उसमें डिलीट का ऑप्शन कर पाते थे और उसके बाद भी 100% एक्यूरेसी बड़ी मुश्किल हो जाती है कई बार। तो सर, ये टाइपराइटर आज आप कैसे कैसे कैसे, मैंने कहा अरे ऐसे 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 कैसे सर, मैंने कहा बताता हूं। तो दोस्तों, ये जो टाइपराइटर वाली बात है ना, ये बड़ी ही जबरदस्त है हमारी और आपकी लाइफ से रिलेटेड। सर कैसे बताओ ना? अरे मैंने कहा बताता हूँ, सुनो तो। पहले अनअकैडमी का अपडेट दे दूं? बता दो सर, वो भी बता दो। तो मैंने कहा सुनिए, आप बच्चों के लिए ऑफर है सिर्फ आज आज के लिए, दैट इज 15 अप्रैल तक के ऑफर वैलिड है। अगर आप कोई भी 1 साल का 12 महीने का प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन परचेज करते हैं तो आपको मिलेगा 2 मंथ्स एकदम फ्री फ्री फ्री। और आपको पता ही है, आपको कोड लगाना है सीए सुनील, जैसे ही आप कोड लगाएंगे 10% का डिस्काउंट मिलेगा, साथ साथ 2 महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन। तो भाई बिल्कुल भी देरी मत करिए, जल्दी जल्दी से अपने सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। ये ऑफर फिर से रिपीट करो, प्लस आइकॉनिक दोनों पर। चाहे आप सीए फाउंडेशन का लो, इंटरमीडिएट, ग्रुप 1 ग्रुप 2 फाइनल का या कॉम्बो का लो, किसी भी प्रकार का लो, सब पर ये वैलिड है। सिमिलरली, बिल्कुल सिमिलरली, ये ऑफर बेटा सीएस वाले बच्चों के लिए भी है। जी हाँ, हमारे प्यारे प्यारे सीएस वाले बच्चे, उनके लिए भी ये ऑफर वैलिड है। चाहे वो प्लस आइकॉनिक कुछ भी लें 12 महीने का, उनके साथ भी 2 महीने एब्सोल्युटली फ्री है। चाहे वो सीएस ईटी ले, एग्जीक्यूटिव मॉड्यूल 1 मॉड्यूल 2, सीएस ईटी, सीए फाउंडेशन, जैसे मर्जी कॉम्बो ले लीजिए। तो सीए और सीएस अक्रॉस दोनों कैटेगरी आपके पास ये वाला ऑफर वैलिड है। तो दोस्तों, आज आज के लिए सिर्फ 15 अप्रैल, तो आपने बिल्कुल भी लेट नहीं करना, जल्दी जल्दी से अपने ऑफर ले लेने हैं। जितना जल्दी आप ये ऑफर ले लोगे उतना आपके लिए बढ़िया है, डिस्काउंट भी मिल रहा है, एक्स्ट्रा मंथ भी मिल रहा है, भाई इससे बढ़िया मौका फिर नहीं मिलेगा। तो चलिए सर, मैं आ गया वापस। सर वापस तो आप आ गए, आप कुछ टाइपराइटर की बातें बता रहे थे, तो मैंने कहा हाँ जी, मैं टाइपराइटर की बातें बता रहा था, तो लेट्स डिस्कस समथिंग टाइपराइटर। तो मैं ये बता रहा था टाइपराइटर पर करेक्शन करना बड़ा मुश्किल है अगर कोई गलती हो जाए। बट फिर भी आपने देखा होगा आज की डेट में बहुत सारे कई लोग टाइपराइटर इस्तेमाल करते हैं एंड दे यूज इट विद परफेक्शन। यस और नो? भाई बिना गलती के एकदम डिलीजेंटली उसको एकदम मस्त तरीके से इस्तेमाल करते हैं। सर होता तो है। तो सर इसका हमारे से क्या मतलब? मैंने कहा सुनिए, जैसे लोग टाइपराइटर इस्तेमाल करते हैं, जो एक्सपर्ट है वो कैसे करते हैं? सर उन्होंने करी बहुत सारी प्रैक्टिस। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने करी बहुत सारी प्रैक्टिस एंड देन दे बिकम एन एक्सपर्ट इन दैट थिंग। उन्होंने बहुत सारी प्रैक्टिस करी, तब जाकर उनका वो कमांड बना टाइपराइटर पर कि हाँ यार, अब हम बिना गलती के कर सकते हैं। अब हमारी जो गलती है वो बहुत ही मिनिमाइज्ड होगी। तो द की वर्ड हेयर इज द प्रैक्टिस। कई बार मुझसे अक्सर क्लास में बच्चे पूछते हैं, सर हम ना क्वेश्चंस कर रहे हैं बट हमसे होते नहीं है, हम गलतियां कर देते हैं, हमें सॉल्यूशन देखना पड़ता है, हमें कभी ये दिक्कत कभी वो दिक्कत। तो मैं उन सबको सिर्फ एक ही जवाब देता हूं, इट विल बी ओवरकम, यू कैन ओवरकम दिस प्रॉब्लम ओनली एंड ओनली बाय डूइंग द प्रैक्टिस। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक बेटा कुछ नहीं होगा।
टिल द मोमेंट यू आर नॉट एबल टू डू प्रैक्टिस, तब तक बेटा कुछ भी नहीं हो पाएगा. बट वंस वंस यू डू दिस, उसके बाद बेटा अमेजिंग रिजल्ट्स आपके पास आएंगे. यस, यू विल हैव द अमेजिंग रिजल्ट्स, और वो रिजल्ट्स बेटा सारे आपके ही होंगे. तो द गोल्डन वर्ड वाज प्रैक्टिस. तो बेटा अब समझ में आया पहले के लोग जो टाइपराइटर पे एक्यूरेसी के साथ काम करते थे, उन्होंने कैसे सब कुछ करा. सो दे डिड इट विद प्रैक्टिस. सिमिलर वे you people can do all the questions of each and everything, each and every subject, just by doing practice. The more you practice, the easier and better it will become for you. The lesser you practice, the difficult it would appear to you. So that is my humble request to you. All right, so start doing practice right away. So there should be no fear, no limits, and no excuses. Only practice and your result would be there. All right, dosto, that's all for this video. We'll see you soon in our another video. Till the time, bye bye.